आसंता 25 तारिख बेलू पूर्व केन्द्र एवं उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। वर्तमान बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही आसंता 26 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा संभावना थिबा पाणीपाग विभाग सूचना देछि। तेबे एने कौन रही संपूर्ण अपडेट जानापी वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। चैनल सह जोड़ी रहिबा पई चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाइ दियंतु। आगामी 24 घंटा मध्य राज्य में प्राय सब वर्षा हेबा नै पाणीपाग केन्द्र येलो वार्निंग देछि। आसंता 25 तारिख बेलू पूर्व केन्द्र एवं उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। वर्तमान बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही आसंता 26 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा संभावना थिबा पाणीपाग विभाग सूचना देछि। आगामी 24 घंटा मध्य राज्य में प्राय सब जिले में घड़घड़ी सह वर्षा हेबा नै पाणीपाग केन्द्र येलो वार्निंग देछि। चलित मास शेष सप्ताह में बंगोपसागर में दाना बांधिब 3 लघुचाप। यह प्रभाव में राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। ट्रप लाइन पर राज्य में वर्षा होछि। इतिमध्य उत्तर अंडमान तथा संलग्न म्यानमार उपकूल एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि। यह समुद्र पतनरू 3.1 किलोमीटर ऊपर लंबी थिबा बेले 22 तारिख सुधा उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी उत्तर बंगोपसागर अंचल में पहुंचब। फल राज्य में वर्षार परिमाण 23 तारिख वृद्धि पाइब। यह प्रभाव में 26 तारिख जाए राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशक मनोरमा महांती सूचना दैछन्ति। मुख्यतः पाग मेघुआ रही सर्वाधिक 2.7 सेंटीमीटर वर्षा गजपति जिले में नुआगढ़ अंचल में रेकर्ड कर रविवार और सोमवार राज्य 14 जिला बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब।